नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं ईयर ड्रम के रप्चर के बारे में। कान का पर्दा अगर किसी एक्सीडेंटल कोज़ की वजह से, कोई बाहर की नुकीली चीज़ की वजह से अगर रप्चर हो जाता है, जैसे बच्चों में ज़्यादातर देखने को मिलता है, कोई भी पेंसिल या कोई पतली सी चीज़ अंदर कान में डाल दी जाती है, तो कान का पर्दा फट जाता है या इंजर्ड हो जाता है या रप्चर हो जाता है, तो वहाँ हमें क्या करना है, क्योंकि जब कान का पर्दा फट जाता है, तो बाहर से जब एयर अंदर की तरफ जाती है, तो सर में भारी रहना, झनझनाहट की आवाज़ आना या बहुत सी बार चक्कर भी आ जाते हैं पेशेंट को। तो यहाँ साइलिशिया 200 को यूज़ करना, ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ईयर ड्रम के रप्चर के अंदर। इसका काम ही फॉर्मेशन ऑफ ईयर ड्रम है, उस पर्दे को वापस से ये पहले वाली कंडीशन में ला देगी। तो आप विदाउट एनी सर्जरी से बच सकते हैं। और ईयर ड्रम के रप्चर होने की वजह से जो सिम्टम्स मिल रहे हैं आपको, हैवीनेस इन द हेड, कान में बहुत ही भारीपन रहना शुरू हो जाता है, आपको वर्टिगो फील होते हैं, चक्कर आ जाते हैं, आप बिल्कुल खड़े नहीं हो सकते, एकदम से खड़े होने पर आपको चक्कर आते हैं। इन सारी कंडीशन में आपको 10 दिन में राहत मिल जाएगी, लेकिन कान का पर्दा 2 से 1.5 महीने के अंदर आपका कंप्लीटली रिपेयर हो जाएगा। तो प्लीज़ साइलिशिया 200 की 2 डोज लेना ना